गाइस ये लड़की कार के साथ फोटो खिंचवाने के लिए वहाँ पर से जा रहे एक किसान को बुलाती है। तो साइड वाला लड़का बोलता है ये कैसा मजाक कर रही तू, इसने कभी आईफोन 30 प्रो मैक्स देखा भी होगा। तो लड़की बोलती है फोटो तो खिंचवाना पड़ेगा और उससे बुलाती है और उससे बोलती है हमारी एक फोटो खींच दे और मोबाइल को अच्छे से पकड़ना, ये 1.5 लाख का फोन है। तो वो किसान बोलता है आप मुझे क्यों बता रहे हो कि ये 1.5 लाख का फोन है, मुझे उससे क्या। तो वो लड़का किसान के ऊपर पैसे फेंक देता है और बोलता है चल अब जल्दी से फोटो खींच दे। तो किसान बोलता है तुम्हें पैसे की इज्जत नहीं है क्या, और पैसे वापस कर देता है। फिर गाइस आगे देख करके तो उन लोगों के रोंगटे ही खड़े हो गए। लेकिन उससे पहले अगर आप इंडियन आर्मी के सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद जरूर से लिख देना। गाइस वो किसान के पास आईफोन 14 प्रो मैक्स था और वो कार भी उस किसान की थी।